हेलो गाइस, वेलकम बैक टू दिस चैनल। आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं आज कुछ चीज़ें बताऊंगा इंजन नॉकिंग के बारे में। इंजन नॉकिंग क्या होता है, उससे क्या डिसएडवांटेजेस हैं, क्या क्या कॉजेज होते हैं इंजन नॉकिंग के। मेरे को इस बाइक में इंजन नॉकिंग फील हुई कि नहीं हुई, डोमिनार 2021 वाले मॉडल में, डोमिनार 400। और क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है मतलब आप इंजन नॉकिंग को अगर सही नहीं करोगे तो आज मैं सबसे पहले बात करूंगा इंजन नॉकिंग होता क्या है। इंजन नॉकिंग ये होता है जब आप बाइक चला रहे हो और इंजन से ना कॉन्स्टेंटली साउंड आता है, ऐसे टक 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 वाला आवाज़ आता है और वो काफ़ी इरिटेट करता है। और वो साउंड आना अच्छी चीज़ नहीं है, उसका मतलब इंजन में काफ़ी प्रॉब्लम्स है, आपको वो ठीक करानी पड़ेगी। जो कॉजेज़ हैं वो मैं बाद में बताऊँगा। मैं आपको बताऊंगा कि कॉजेज ऑफ इंजन नॉकिंग के जो मेन रीजन है वो क्या क्या है। इंजन नॉकिंग का मेन रीजन है आपका जो फ्यूल कंबशन प्रोसेस है, या तो वो इम्प्रॉपर है, सही से हो नहीं रहा। दूसरा चीज़ है आपका इंजन ओवरहीट हो गया बहुत ज़्यादा, बहुत लंबा रन कर रहे हो और इंजन से गर्म, एकदम बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है, और उसकी वजह से भी इंजन नॉकिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। और दूसरा है कि ऑक्टेन लेवल अगर मैच नहीं करता फ्यूल का तो भी इंजन नॉकिंग आ सकता है। ये तीन मेजर रीजन है इंजन नॉकिंग के। तो फिर अब मैं आपको बताता हूँ नेगेटिव्स ऑफ इंजन नॉकिंग। इंजन नॉकिंग की कॉजेज तो मैंने आपको बता दी कि किस किस वजह से इंजन का वो होता है, नॉकिंग की साउंड आती है, रैटलिंग की साउंड आती है। लेकिन अब बताता हूँ कि इंजन नॉकिंग को अगर आपने सही नहीं करवाया, अगर आपकी बाइक में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आपने अगर उसको सही नहीं करवाया तो क्या दिक्कत दे सकता है। इंजन नॉकिंग का कॉज मैंने आपको बताया था, प्रॉपर इम्प्रॉपर कंबशन होता है। तो इम्प्रॉपर कंबशन क्या करता है, जो हाइड्रोकार्बन है और जो पॉइजनस गैसेज हैं वो लीक करता है ज़्यादा करके। तो वो फिर क्या, पॉल्यूशन में बहुत प्रॉब्लम करेगा, पॉल्यूशन ज़्यादा होगा उसका। प्लस काला धुआं भी छोड़ने लग जाएगी आपकी बाइक थोड़े दिनों में, अगर आपने इंजन नॉकिंग को लाइटली ले लिया तो। और इन द लॉन्ग रन आपका इंजन डैमेज हो जाएगा बहुत जल्दी। और अगर बाई चांस आपने इंजन नॉकिंग टाइम से रिपेयर नहीं करवाया तो वो एक ऐसा इरिपेयरेबल डैमेज दे जाएगा आपको कि वो चेंज ही नहीं हो सकता। आपकी बाइक का इंजन सीज है, खत्म है, आप कुछ नहीं कर सकते। मैंने आपको बताया इंजन नॉकिंग क्या होता है, इंजन नॉकिंग के कॉजेज क्या है, इंजन नॉकिंग क्या कॉज करता है, सब पता चल गया आपको। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस चीज़ को रोकनी कैसे है। अगर हो गई इंजन नॉकिंग तो जल्दी से जल्दी सर्विस सेंटर लेके जाओ, ठीक करवाओ इंजन को। खर्चा आता है लेकिन करना पड़ेगा। बाकी उसके बाद अगर इंजन नॉकिंग नहीं चाहिए, चाहिए ही नहीं कि बाइक में इंजन नॉकिंग ना हो, तो 5-6 चीज़ें ऐसी हैं, जैसे टाइम टू टाइम सर्विस कराओ बाइक की। सर्विस डिले मत करो यार। अगर आप महंगी बाइक ले रहे हो, इतनी महंगी बाइक ले रहे हो, 2.5-3 लाख खर्च कर रहे हो, तो आप भी नहीं चाहते कि आपका इंजन खराब हो जल्दी या फिर बाइक खराब हो, दुख होता है। इंजन को टाइम टू टाइम सर्विस करवाओ, सर्विस डिले मत करवाओ। उसके बाद है एक अच्छे लेवल का पेट्रोल डलवाओ। गुड लेवल ऑफ पेट्रोल मतलब जो ऑक्टेन रीडिंग है वो बराबर रहे, मैनेज रहे। ज़्यादा हाई ऑक्टेन नहीं, ज़्यादा लो ऑक्टेन नहीं। जितना ऑक्टेन इसका है उतने ऑक्टेन का पेट्रोल इसमें। गुड फ्यूल डलवाओ बेसिकली हमेशा जब भी राइड करो। बाकी लॉन्ग राइड से लेके जाने पहले भी आप एक बार इसका चेकअप करवा लो, हर चीज़ चेक करवा लो, ब्रेक चेक करवा लो, क्लचेस चेक करवा लो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यूटिलिटी की अगर मैं बात करूँ इस बाइक का, मेरे को जो फील हुआ अभी तक, मैंने इसको 1700 किलोमीटर चला चुका हूँ, 17 से 70। मेरे को इंजन नॉकिंग फील नहीं हुई है बेसिक इसमें अभी तक तो कोई दिक्कत वाली। हीटिंग इशू भी था पहले, मैंने डिसएडवांटेजेस वाली वीडियो में कहा था, वो भी नहीं है अब। और माइलेज भी बहुत अच्छा दे रही है, प्रॉपर कंबशन हो रहा है। तो मेरे को तो इंजन नॉकिंग BS6 डोमिनार 400 में नहीं फील हुआ बिल्कुल भी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है दैट मीन्स आपको वीडियो पसंद आई है यार, इन्फॉर्मेटिव लगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ बाइक के बारे में आपको क्या जानना है, इस बाइक से रिलेटेड क्या आपकी क्वेरीज है। वैसे भी बताओ कि नॉर्मल बाइक टेक्नोलॉजीज पे आपका क्या जानना चाहते हो, मैं सब कुछ लाने की कोशिश करूँगा। तो वीडियो को फैलाओ जितना फैला सकते हो। और